शिमला के लोगों के लिए साल का क्रिसमस बेहद खास रहेगा क्योंकि शहर के बेहद चर्चित क्राइस्ट चर्च की ऐतिहासिक वार्निंग बेल पूरे 37 साल बाद लोगों को सुनाई देगी। सालों की मरम्मत के बाद ठीक हुई इस बेल को क्रिसमस की प्रार्थना से पहले बजाया जाएगा। शिमला का क्रिसमस हमेशा से स्थानीय लोगों और सैलानियों के लिए खास रहा है। कारण है शिमला के रिज मैदान में बना 150 साल से भी ज्यादा पुराना क्राइस्ट चर्च, जिसको कर्नल जेटी बॉयलियो ने 1844 में डिजाइन किया था। पर इस बार इस चर्च की खूबसूरती और बढ़ जाएगी क्योंकि जब प्रार्थना करते हुए लोग प्रभु यीशु को याद करेंगे तब पूरे 37 साल बाद ऐतिहासिक वार्निंग बेल को बजाया जाएगा। आपको बता दें, वार्निंग बेल सहित इस चर्च की सभी घंटियों को ठीक करने में कई साल लग गए हैं। तो ये जो शिमला की चर्च बेल है ये बहुत पुरानी है, ये ब्रिटिश टाइम से है। उस वक्त मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन इतना नहीं होता था, तो ये कि मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन भी था टू गेट द पीपल गैदर्ड कि वो चर्च स्टार्ट होने वाला है। सो ये जो बेल्स हैं अभी, ये पीछे कोई 30-35 साल से लैक ऑफ रिपेयर और मेंटेनेंस की वजह से ये अबंडेंट से पड़ी हुई थी। शिमला का क्राइस्ट चर्च उत्तर भारत का दूसरा सबसे बड़ा चर्च है। इसकी खूबसूरती और अनोखा डिजाइन आज भी लोगों को आकर्षित करता है। ध्यान रहे, देश विदेश के सैलानी शिमला की पहाड़ियों में क्रिसमस और नया साल मनाने के लिए आते हैं। आखिरी बार लोगों ने 1982 में चर्च की घंटियों की आवाज सुनी थी। उसके बाद कई साल तक ये खराब पड़ी रही। पिछले सालों में कई ऐसे मौके आए जब लोगों ने इस ऐतिहासिक वार्निंग बेल को याद किया। बाद में इंग्लैंड से हैमर मंगवाकर घंटी में लगवाए गए, जिसके बाद बेल की आवाज आ चुकी है। Christmas has never been a super religious thing for me and my family, but it has always been a time for the family to come together. You know, so even though I'm not with my family, I can come here and sort of feel the energy of all the Indians and their families together. In this church especially, with the amazing organ, it's like really impressive. I wish I could hear it, but I'm excited for the bells. 1857 में नियो गोथिका कला में बना ये चर्च एंग्लिकन ब्रिटिश समूह के लोगों के लिए बनवाया गया था। चर्च में 5 बड़ी खिड़कियां हैं जो कीमती कांच से बनाई गई हैं। गो न्यूज़ के लिए रुमाना की रिपोर्ट।